मुझे सिर्फ 2 सेकंड दीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि आपका पानी सेफ है या नहीं। 2 स्टील के बर्तन लो और दोनों के अंदर सेम पानी भरो और एक के अंदर हमारा डीकाल का बैग डालो और दूसरा नॉर्मल छोड़ दो। अब दोनों को बॉईल करो, बस इतना ही। अब दोनों बर्तन कंपेयर करो, एक के अंदर नॉर्मल क्लीन वाटर और दूसरे के अंदर स्केल। हमारी मार्केटिंग पे ट्रस्ट मत करो, अपनी आंखों पे ट्रस्ट करो। इसीलिए हम फ्री डेमो किट देते हैं कि ग्राहक हमें टेस्ट कर सके, बाद में हमको ट्रस्ट कर सके। डेमो किट लेने के लिए लिंक बायो में है, जरूर चेक करो।